everyone, this is Dr. Menka, Yuvraj, and welcome back again to my channel, the Menka blog for fitness, beauty and health tips. So friends, in this video, I get to know the top 6 habits जो आपके weight को reduce करने में definitely help करेगी. So friends, before starting the video, I request आप लोग मेरा channel subscribe कर लीजिए so that whenever I post a new video, you can see my video first. So let's start the video. आपको सबसे पहले क्या habit डालनी है कि whenever you wake up, आप जो भी टी कॉफ़ी लेते हैं उसके बाद आपको ब्रेकफास्ट डेली करना है विदाउट मिसिंग इवन अ सिंगल डे. जैसे हम सुबह सो के उठते हैं तो हमारा जो मेटाबॉलिज्म है वो बहुत लो होता है, तो ब्रेकफास्ट लेने से मेटाबॉलिज्म हाई होता है जिससे वेट रिडक्शन की प्रोसेस बहुत फास्ट होती है और हमारा वेट रिड्यूस जल्दी होता है. द सेकेंड हैबिट विल बी आपको छोटी प्लेट लेना है खाने की, बहुत बड़ी प्लेट नहीं लेना है. छोटी प्लेट लेने से व्हाट हैपेंस, सबकॉन्शियसली हमारा माइंड हमें इंस्ट्रक्शन देता है कि वी हैव टू ईट इन अ स्मॉल क्वांटिटी और उसकी हमें धीरे धीरे हैबिट पड़ने लगती है. तो इवेंचुअली व्हाट हैपन, हम ज़्यादा खाने से कम खाने लगते हैं जो हमारी वेट रिडक्शन की प्रोसेस को बहुत फास्ट करता है. अगर बहुत ज़्यादा खाते हैं या ओवर ईटिंग होती है तो ऑब्वियसली वेट बढ़ना है और वेट धीरे धीरे बहुत ज़्यादा गेन होता जाता है. तो आपको क्या करना है, हमेशा एक छोटी प्लेट लेना है और उसमें ही अपना लिमिटेड खाना सर्व करना है. आप खाना एक बार में बहुत सारा मत लीजिए, थोड़ा दिन में 2 से 3 या 4 सर्विंग में लीजिए, बट मेक श्योर आप छोटी प्लेट लें. The third habit that you have to develop is every day you have to drink water. और अगर आपको weight reduce fast करना है, process fast करना है, तो make sure you have to drink 10 to 12 glass of water every day. ज़्यादा water लेने से body hydrated रहती है और जो weight reduction की process है वो भी बहुत fast होती है और eventually और धीरे धीरे हमारा weight reduce होना start हो जाता है. उसके साथ आपको क्या करना है, walk भी करना है. आपको अगर कुछ सामान लेना है, घर पे ही छोटी चीजें लेना, तो प्रेफर कीजिए कि आप खुद ही वॉक करके जाएं इंस्टेड ऑफ सेइंग टू समवन एल्स, राइट. अगर आपको कहीं बाहर जाना है, अगर नियर बाय जाना है, तो इंस्टेड ऑफ यूजिंग द व्हीकल आप वॉक करके जाएं, मीन्स पैदल चलने की हैबिट डालिए. उससे हमारा वेट रिड्यूस जल्दी होता है. फुल बॉडी का थोड़ा वर्कआउट होता है, बट समहाउ सीडेटरी लाइफस्टाइल से बेटर है कि थोड़ा वर्कआउट भी होता है बाय वॉकिंग, तो बहुत हेल्पफुल है. उसके साथ आपकी जो फिफ्थ हैबिट है, आपको कर्ड लेना है. कर्ड मीन्स मॉर्निंग टाइम में अगर आप स्किप करते हैं तो इवनिंग में आपको कर्ड लेना ही है, बट मेक श्योर उसमें आपको शुगर नहीं लेना है. कर्ड आप इवनिंग में लेने की हैबिट डालिए. कर्ड में कंपेरेटिव टू अनदर डाइटरी फूड इसमें प्रोटीन की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है जिससे वेट जो रिड्यूस होने की प्रोसेस है वो बढ़ जाती है और हमारा वेट धीरे धीरे कम होने लगता है. द लास्ट एंड द लीस्ट सिक्स्थ हैबिट इज आपको शुगर कंप्लीटली बंद करना है. मीन्स नॉट ओनली वाइट शुगर और ब्राउन शुगर और जो आर्टिफिशियल स्वीटनर्स मार्केट में हैं, यू स्टॉप ऑल दिस कम्प्लीटली. शुगर को पूरी तरह से बंद कर दीजिए तो आपको ड्रामेटिक बहुत जल्दी बॉडी में ट्रांसफॉर्मेशन मिलेगा. शुगर बहुत ज़्यादा बैड इफेक्ट देता है बॉडी में, उसके साथ साथ वेट भी इंक्रीज होता है और इवेंचुअली हमारी हेल्थ पर भी इफेक्ट पड़ता है. सो फ्रेंड्स, आई होप यू लाइक दिस क्विक वीडियो. इसमें मैंने आपको 6 बहुत अच्छी हैबिट्स बताई हैं. अगर आप उनको रेगुलरली फॉलो करते हैं, अपनी डेली लाइफ में इम्प्लीमेंट करते हैं, तो डेफिनेटली आपका वेट रिड्यूस होगा. तो फ्रेंड्स, मेरे नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए रिगार्डिंग वेट रिडक्शन, रिगार्डिंग द फिटनेस, हेल्थ एंड ब्यूटी, प्लीज सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू हिट द नोटिफिकेशन बेल so that whenever I post the new video you can see my video first. Thank you very much for watching.